श्रीमद भगवदगीता नो पाठ अध्याय एक अर्जुन विषाद्योग श्लोक थी पच्चीस श्रीकृष्ण दिव्यवाणी अंत सुधी जुओ स्क्रोल न करो एक मिनिट आपो श्लोक बीस यावदेता त्रिरीक्षेडहन योद्धु मान वस्तिता कैर्मया सह योद्धव्यमस्म रण समुद्य में बाविस अर्थात जया सुधी रणभूमि में भेगा थयेला युद्धनी अभिलाषा राखनारा आविपक्षी विपक्षी ने सारी पेठे हूँ जोई न लऊं के युद्ध मा मारे कोनी कोनी साथे लड़वानू छे ए हूँ जोई तो लऊं श्लोक त्रेविस योत्स्यमानान वेक्षेढानिया एतेडतर समागता धारत राष्ट्र से दुबुद्धे युद्धे अर्थात दुबुद्धि दुर्योधन युद्धमाहित युद्ध इचनारा जे जे राजाओ आ सैन्य मव्या ते सौयुद्ध करनाओ ने हु सारी रीते जो तो खरो श्लोक चौबीस पच्चीस श्लोक चौबीस संजय उवाच एवमुक्तो मुक्त गुड़ाकेशेन गुड़ाकेशेन् भारत सैन्योरुभ्यो मध्ये स्थापित्वा रथोत्तम श्लोक पच्चीस भीष्म्रोण च महिक्षिता उवाच पार्थ पश्येता संवेता कुरुनीति चौबीस बे पांच संजय बोल्या હે ધૃતરાષ્ટ્ર ગુડાકેશ અર્જુન ધારા આ પ્રકારે કહેવાયેલા યશિકેશમ શ્રીકૃષ્ણ ચંદ્ર બંને સેનાઓની મધ્યમા ભીષ્મ અને દ્રોણાચાર્યની તેમજ સમસ્ત રાજાઓની સામે ઉત્તમ રથને ઉભો રાખીને આ પ્રમાણે કહ્યું હે પાર્થ યુદ્ધ માટે એકઠા થયેલા કૌરવોને જો आवा वधु गीता ज्ञान माटे लाइक सब्सक्राइब करने भूलशो नहीं दैनिक गीता श्लोक जोहो साो आभा कृष्ण वंदे जगत गुरु राधे राधे